इलेक्ट्रोहोम्योपैथी सूखा खांसी, ड्राई कफ, इसमें किसी प्रकार का कफ नहीं निकलती है और यह 3 सप्ताह से महीनों तक हो सकती है। श्वसन नलिका में खसखसाहट या गुदगुदी होकर खांसी उपटना, कफ थोड़ा या नहीं निकलना, सांस लेने में तकलीफ, छाती की मांसपेशियों में दर्द होना, कभी कभी ब्लड आना, बुखार आना। इलेक्ट्रोहोम्योपैथी में P1 P3 या आपको C13 और B का प्रयोग अत्यंत लाभकारी होता है।